जय श्री राम। वेलकम एवरीवन। हेलो एवरीवन, जय श्री कृष्ण। हेलो बबली, वेलकम है आपका। दी गया नहीं क्या? राधे राधे। दी आपको ऐड किया है? आ गए। आरोही ऑफलाइन है। हर हर महादेव। खुशबू नाम है मेरा। हे भगवान, लाइन में आते हैं पता भी ना चलता। दी कुछ दिखा? ऊपर हाँ देखा नहीं क्या? 156 गए थे। और नहीं दिखा। बातें क्या कर रही हो जो देख नहीं रही हो? श्री जय श्री राम। राधे राधे। कोई जान पहचान वाला है तो बताना दी, कर लूंगी ऐड। ठीक है। अभी तो सबके सब ऑफलाइन दिख रहे हैं। हर हर महादेव। थोड़ा तो भगवान से डरो। ऊपर लिखा है जय श्री राम, पूछ क्या रहे हो? शर्म नहीं आती? डुगू क्या कर रहा है? डुगू बेटा। बोलो, आएगा कैमरे पे। डुगू कैमरे पे आएगा। आके अपना दिखाए, मम्मा ने मारा। नहीं, मेरे को है ना बेइज्जत कर देना। बाप रे। जय श्री राम। जरा दिखा, इज्जत कहाँ है? राम राम खुशबू जी। राम राम मन्नू भाई। RTX रोहित राज, हाय। जय श्री राम। इज्जत बेटा, इज्जत दिखा आके सामने। आजा मेरी सब। हाय। मौसी बोल रही है इज्जत दिखा सामने आके। आजा आजा। इज्जत है ही नहीं। है स्कूल ही में नहीं। जो हीरो वाली एंट्री करी थी, आके बता कैसे करी थी? हाय रे मेरा इज्जती बेटा, हीरो वाली एंट्री। भाग गया। जय श्री राम, जय श्री राम। हीरो वाली एंट्री हुई थी, हीरो वाली। सबको क्यों बता रहे हो यार? अब उठेगा लेट। यार क्या बुरा टाइम आ गया है। हंस भी, डर से हंस भी नहीं पा रही। नहीं होता, गले में दर्द होता है। खांसी उखड़ जा रही है। हो गए जय माता दी। क्या है? स्लेट। કેમ છો? મજામાં? हाँ बिल्कुल, एकदम મજામાં। जय श्री राम, जय श्री राम। आर्यन की बोलने में शर्म लग रहा है क्या? शर्म लगता तो हम यहाँ नहीं होते। शर्म क्यों लगेगा? हम कुछ गलत कर रहे हैं क्या? पानी पी लो। थैंक यू लक्ष्मी बोलने के लिए।
पानी पीते पीते पेट भर जा रहा है यार, गर्म पानी पीते पीते। जिसान खान हेलो। दी अभी आवाज आवाज कैसी लग रही है, मतलब नॉर्मल हो गई है कि क्या हो रही है बताओ, तो मैं वीडियो ही एडिट कर लूं अपनी। अभी जो बोल रही हूँ ना मुझे नॉर्मली लग रही है। नॉर्मल लग रही है। हाँ मतलब इतना बात करती हूँ आपसे फिर भी आपको मेरी आवाज नहीं पहचान में आती? नहीं, थोड़ी देर पहले हो रहा था। अभी जो थोड़ी देर पहले बात कर रही थी जय ना, तो जय श्री खड़खड़ाहट राम। सी लग रही थी, लेकिन अभी बोलियो ना। अच्छा, तो ऐसे मैं जा रही हूँ। जिस स्टाइल में अभी बोली हो, इसी स्टाइल में वीडियो में बोल लेना। उसमें नहीं जा आई थी। रही हूँ वॉइस ओवर करके देखने, फिर पता है सब कुछ एडिट करके रखा है, बस वॉइस ओवर ही करना है, फिर यूट्यूब पे डाल दो यार। 2-3 दिन हो गए लॉन्ग वीडियो नहीं डाला। तुम एक बार है ना बोल के और एक बार चेक कर लो, फिर उसके बाद में फिर डाल देना चेक हाँ करने जी, के मुझे बाद। खांसी हो गई है, कफ है बहुत तेज। चंदन सिंह हेलो। कितना टाइम हो गया? बस बस 2 मिनट और लाइव है। अर्थर रो क्यों रही है? कहाँ कोई रो रहा है? सर्दी हो रखी है इसलिए लग रहा होगा आइज से, पर रो तो नहीं रहे कोई। हम रोते नहीं है, रुलाने वालों में से हैं। बिना रोने वाले को भी रुला दे। अगर हमारा मूड खराब है, सामने वाले को रुला के फिर हम हंसना शुरू करते हैं। हम्म जय श्री राम मोहित जी, जय श्री राम। कैसे हैं आप लोग? ब्रेकफास्ट हो गया? अब तो लंच का टाइम है। अरे मम्मा 2 बज गए हैं दी। लेट उठने का 2 बज गए। यही तो ये है, पता ही नहीं चलता दिन कैसे खत्म हो जाती है। लेट तो नहीं उठे हैं, उठते वही है। कितनी बजे उठी थी? 4:45 में उठे थे, तो सबको लंच हम्म वगैरह तैयार करके दे दिया था, सब स्कूल ऑफिस अपने चले गए। फिर सो गई थी मैं, उसके बाद सोई थी। अच्छा। एक्चुअली मेडिसिन ले लो ना तो नींद बड़ी तेज आती है, हम्म इसलिए पता नहीं चल रहा। मेडिसिन से आती है नींद। और बताओ सब मैं तो कोई? परसों बिना मेडिसिन के ही पीछे मुझे तो पड़ी थी। अभी भी यहाँ ठंडी लग रही है, मैं तो रजाई ओढ़ के सो रही। परसों मेरी तो आंख ही नहीं खुल रही थी बिना मेडिसिन की। बस आंख बंद करके बस सोए जा रही हूँ, सोए जा रही हूँ, थक ही नहीं रही सोने से। कहाँ से हो? प्रदीप चौबे, दिल्ली में है हम। यहाँ अभी भी रजाई ओढ़ना पड़ रहा है, ठंड लग रही है। शायद मेरी तबीयत ठीक नहीं है इसलिए ज्यादा लग रही। वरना तबीयत खराब रहती है वरना जब और पता ज्यादा चला लगती नीचे है। कोई है दिल्ली वाला तो कहेगा नहीं इतना भी ठंडा नहीं। मेरे यूट्यूब चैनल पे भी जाओ आप लोग, हम दोनों के ही यूट्यूब चैनल है, आईडी में रखा हुआ है यूट्यूब चैनल का लिंक। थोड़ा सपोर्ट कर दो आप। नमस्कार नमस्कार। ठीक है दी, रखते हैं लाइव, है ना? बंद करते हैं, हो गया काम। ठीक है। बाय बाय, ठीक है, लव यू, बाय। बाय बाय।